हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू ऑनलाइन फॉरम ऑफिशियल। तो देखिए दोस्तों, आज की बड़ी अपडेट है इंडियन नेवी की तरफ से। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेवल शिप रिपेयर यार्ड कर्नाटका और दोस्तों नेवल एयरफोर्स यार्ड गोवा ने वैकेंसी निकाली है दोस्तों। अप्रेंटिस की वैकेंसी होने वाली है दोस्तों। इसकी जो फीस है वो बिल्कुल जीरो रहेगी, यानी कि अगर आप एलिजिबल है तो अप्लाई जरूर से कर सकते हैं। काफी बढ़िया वैकेंसी होने वाली है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसी है वो भी काफी ज्यादा निकली है, यानी कि अगर आप एलिजिबल है तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया मौका होने वाला है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम इस रिक्रूटमेंट के बारे में बात करेंगे। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इस भर्ती के लिए आपको क्या क्या चाहिए। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे आने वाली ऐसी नोटिफिकेशन की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे ऊपर आपको लिखा मिल जाएगा नवल शिप रिपेयर यार्ड कर्नाटका एंड नवल एयरफोर्स यार्ड एयरक्राफ्ट यार्ड गोवा। इसके बाद यहाँ पर अप्रेंटिस की वैकेंसी दिखाई गई है। साथ ही दोस्तों अगर इंपॉर्टेंट डेट की बात करते हैं तो आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो 20 नवंबर से शुरू होंगे और 19 दिसंबर जो है इसकी लास्ट डेट होगी। यानी कि आपके पास जो है लगभग 1 महीने का टाइम पीरियड रहेगा। इस दौरान आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर रिटर्न एग्जाम की बात करते हैं दोस्तों, जनवरी या फिर फरवरी में जो आपके एग्जाम हो सकते हैं। हालांकि दोस्तों कन्फर्म नहीं है, केवल प्रोस्पेक्टिव रहेगा। अब इसके बाद अगर एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो जैसे कि मैंने बताया था, आप किसी भी कैटेगरी से हो आपकी जो फीस है वो बिल्कुल जीरो ही रहेगी। और दोस्तों यहाँ पर देखिए एज लिमिट की बात करते हैं तो जैसे कि आपको पता है अप्रेंटिस के लिए आपकी उम्र जो है कम से कम 14 साल और मैक्सिमम जो 21 साल होनी चाहिए। यानी सिंपली अगर डीओबी की बात करते हैं तो आपका जो जन्म है दोस्तों 1 अप्रैल 2001 से लेकर 31 मार्च 2008 के बीच में होना चाहिए। साथ ही अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको उम्र में छूट भी मिल जाएगी। अब इसके बाद देखिए दोस्तों, अगर एलिजिबिलिटी यानी योग्यता की बात करते हैं तो सिंपली आपके पास जो है 10वीं का सर्टिफिकेट आपके पास होना ही चाहिए, जिसमें कम से कम 50% मार्क हो। और दोस्तों आपके पास ITI का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। आप जिस भी ट्रेड से फिल करेंगे उस ट्रेड का ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए। और दोस्तों उसमें कम से कम 65% मार्क्स होने चाहिए। अब इसके बाद देखिए वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों नवल शिप रिपेयर यार्ड कनवार यानी कर्नाटका में जो वैकेंसी निकले। यहाँ पर टोटल जो 173 वैकेंसी निकली है। देखिए यहाँ पर आपको कारपेंटर, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन, फिटर, इसके साथ ही देखिए दोस्तों प्लम्बर, सीट मेटल वर्कर, पेंटर, टेलर, वेल्डर, इस तरह जो सभी वैकेंसी का ब्रेकअप यहाँ पर दिया हुआ है। आपको अलग अलग ट्रेड नाम से सभी वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यानी टोटल जो 150 यहाँ पर वैकेंसी निकली है। इसके बाद जो गोवा वाली है नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड डोबिलिम गोवा वैकेंसी का अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर भी देखिए दोस्तों इलेक्ट्रीशियन की, फिटर की, पाइप फिटर की, मैकेनिस्ट की, पेंटर की, रेडियो रडार, दोस्तों इस तरह से यहाँ पर जो टोटल 23 वैकेंसी निकली है। यानी दोस्तों अगर आपके पास इनका सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए जरूर से अप्लाई कीजिए। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे दिए गए, जैसे कि डेट का जिक्र हमने पहले कर लिया है दोस्तों। आपके जो एलिजिबिलिटी ID प्रूफ, एड्रेस डिटेल, बेसिक डिटेल जो बिल्कुल सही और स्टिक होने चाहिए। और दोस्तों आपके फोटो साइन ID प्रूफ जो है वो स्कैन होकर अपलोड होंगे। साथ ही दोस्तों फाइनल सबमिशन के बाद आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है ताकि फ्यूचर में काम आ सके। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। आई होप कि आपको पसंद आएगी। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। साथ ही दोस्तों अगर आपके पास किसी भी ट्रेड का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए जरूर से अप्लाई कीजिए। काफी बढ़िया रिक्रूटमेंट होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिक्रूटमेंट साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।